राम और श्याम एक समुद्र के किनारे खेल रहे होते हैं। तभी उन्हें एक चिड़िया के चहचहाने की आवाज सुनाई देती है, जो कि एक पाइप के अंदर से आ रही थी। फिर उन्होंने उस पाइप के अंदर देखा तो एक चिड़िया फंसी हुई थी। फिर राम जल्दी से एक छड़ी लाता है और उसको निकालने की कोशिश करता है, लेकिन वह नाकाम हो जाता है। फिर वह अपने चारों तरफ देखता है तो उसे एक उपाय सूझ जाता है और वह धीरे धीरे रेत को पाइप के अंदर डालने लगता है, जिसकी सहायता से वह चिड़िया पाइप से बाहर निकल आती है।